मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हर्बल वे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिडानी का सलाम। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, हर किस्म की बीमारियों से महफूज करे, आपकी औलाद को महफूज करे, आपके बुज़ुर्गों को महफूज करे, किसी का मोहताज ना करे, अपने हाथों का मोहताज भी ना करे। जो लोग मेरे चैनल में मलिक मुनसब साहब की वजह से आए हैं, कानूनी टीवी के नाजरीन, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वो मेरे चैनल को मुतवातिर सब्सक्राइब कर रहे हैं, मेरे व्यू भी बढ़ते जा रहे हैं। मैं नाजरीन का भी, मलिक मुनसब अपने दोस्त का भी शुक्रगुजार हूँ, और हर्बल वे टीवी के मेरे स्टूडेंट का, उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और मुतवातिर देखते हैं। आज का मेरा लेक्चर कफ या खांसी के बारे में है। ये हमारे कॉलेज के अंदर माली जो काम करते हैं वो कहते हैं जी हमारी खांसी का आप लेक्चर नहीं देते, हमें बार बार खांसी होती है, इसके बारे में कोई टोटके आप घरेलू इलाज नहीं बताते। तो मैं आज खांसी पे लेक्चर देना शुरू करता हूँ। खांसी बजाते खुद कोई बीमारी नहीं है। खांसी अगर लग जाए तो फिर कई बीमारियाँ लग जाती हैं। ज़ुकाम की वजह से सांस की नाली में सूजन हो जाती है, सूजन की वजह से बंदों को खांसी होना शुरू हो जाती है। जब नाक खोलने वाली अद्वियात स्प्रे इस्तेमाल किए जाते हैं से उससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और तकलीफ शुरू हो जाती है। लिहाजा खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी, मैं दोनों खांसियों का पहले ग़िज़ाई इलाज बताऊंगा, फिर दवाई इलाज बताऊंगा। अल्लाह ताला आपको खांसियों से महफूज रखे। खांसी की जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, सबसे बड़ी वजह ज़ुकाम है, और ज़ुकाम की वजह से सांस की नाली में सोजिश हो जाती है। फिर सोजिश खोलने के लिए मसनूई तरीके इस्तेमाल करते हैं जो हमारे लिए और बीपी वगैरह इनक्रीज कर जाते हैं। खांसी जो है इसका सबसे इलाज मैं आपको किचन में, सबसे पहले किचन का इलाज बताता हूँ। अगर पालक के चंद पत्ते उबाल के उनके गरारे किए जाए तो ज़ुकाम भी ठीक हो जाता है और खांसी भी ठीक हो जाती है। इसके अलावा अमरूद को आग में भूनकर अमरूद खाने से खुश्क और तर खांसी, दोनों खांसियाँ ठीक हो जाती है। इसके अलावा काले तिल और गुड़ मिला के, ये अभी सर्दियाँ आ रही हैं, काले तिल और गुड़ मिला के खाया जाए तो इससे भी खांसी दूर हो जाती है। अजवाइन खाकर गर्म पानी पीने से खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा आप पुदीने की चाय बनाएं, 3-4 पत्तियाँ पुदीने की डाल के उसमें शुगर डालें। पुदीना खाने से बलगम जो है आहिस्ता आहिस्ता पतला होकर नाक के ज़रिए निकल जाता है और खांसी भी ठीक हो जाती है। खुश्क खांसी तरबूज ज़्यादा खाने से खुश्क खांसी दूर हो जाती है। इसके अलावा काली मिर्च और अदरक दोनों को मिला के कहवा पिया जाए तो खुश्क खांसी जो है बार बार गले में खराश और पानी पीना पड़ता है, ठीक हो जाती है। इसके अलावा करशी ने, ये सारी दुनिया जानती है, मरहबा करशी ने जो जुशांदे बनाए हुए हैं, आप वो जुशांदे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हमदर्द वालों ने स्वालीन बनाई हुई है। तीनों कंपनियों ने लाल शरबत बनाए हुए हैं जो खुश्क और तर खांसी के इलाज हैं। इसके अलावा बाज़ार में बहुत सस्ता एक पुरानी कंपनी है, वो बना रही है अमोनियम क्लोराइड कफ सिरप। ये सस्ता है, 35-30 रुपए की बोतल आ जाती है। एक चिमचा अमोनियम क्लोराइड कफ सिरप का लेके 1 कप गर्म पानी में डालेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता बलगम पतला होकर निकल जाएगा और खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा डॉक्टर होम्योपैथ वालों ने बरेनिकाल सिरप निकाले हुए हैं जो डॉक्टर मसूद सन वालों ने निकाला हुआ है, जर्मनी के डॉक्टर विल्मर शॉबे ने निकाला हुआ है, फ्रांस के रेडवेक ने निकाला हुआ है। सबके सिरप जो है खुश्क और तर खांसी के मौजूद हैं। हर होम्योपैथिक स्टोर से आप ले सकते हैं। जो लोग मेरे चैनल में नए आए हैं, मेरी उनसे अपील है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।